दादी की गाय एक दिन 1 लाख लीटर दूध देती है, लेकिन अगले दिन एक ही बूंद दूध नहीं देती है। इससे दादी गाय को डंडे से मार के भगा देती है। फिर गाय रोते हुए शहर चली जाती है। तभी गाय को रास्ते में एक केले से भरा ट्रक दिख जाता है। फिर गाय ट्रक से केले को खाने लगती है। फिर गाय शहर में करोड़ों लीटर दूध देना शुरू कर देती है, जिससे पूरा शहर में दूध का बाढ़ आ जाता है। लोग दूध में डूब जाते हैं। गाय ये देखकर रोने लगती है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।